पढ़े होंगे, फैराडे लॉज ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस पढ़े थे, इलेक्ट्रोलिसिस के लॉ फैराडे के। यस यस सर, सर, इसलिए इसमें यस हम सर, पूरा लिख देते हैं कि फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अकॉर्डिंग टू फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, व्हेन एवर मैग्नेटिक फ्लक्स एसोसिएटेड विद कॉइल और कंडक्टर चेंजेस, मैग्नेटिक फ्लक्स एसोसिएटेड विद कॉइल और कंडक्टर चेंजेस, ईएमएफ इज इंड्यूस्ड इन इट। EMF is induced in it and the direction of induced EMF is always such that it opposes direction of induced EMF is always such that induced current due to it, direction of induced EMF is always such that induced current due to it always opposes the cause which produces it. Always opposes the cause which produces it. यही लॉ है तो उसके रीजन ढूंढ लेना कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी भी तो तभी ओबे होगी अगर ये लॉ होगा तो, नहीं तो एनर्जी कंजर्व नहीं होगी। चारों डायग्राम बना लो। ये आ गया था ना कल समझ, पोल्स कैसे बनाए हैं मैंने, कि नॉर्थ पोल पास आ रहा है तो नॉर्थ पोल इंड्यूस होगा, नॉर्थ पोल दूर जा रहा है तो साउथ इंड्यूस होगा। सर हाँ जी, जो आपने एक बार थीटा वेरी करवा, एक बार थीटा वेरी करके किया था, एक बार आपने मैग्नेटिक फील्ड वेरी करके किया था, एक बार वो वो केसेस तो एक अभी तो फैराडे और लेंसेज है ना, वैसे तो हमने उन्होंने तो ये एक्सपेरिमेंट किए थे, हम तो अपनी तरफ से कर सकते हैं ना कि थीटा वेरी करेगा तो भी फ्लक्स चेंज करेगा। जी सर, सर वो एक बार लिखवा देना, वो थोड़ा रह गया सर, तो ठीक है, मेगा वो भी दिया समझ होगा जाऊंगा सर, नोट्स में, मिल जाएंगे वो सारे नोट्स में वो भी, नोट्स में नहीं था, नोट्स नोट्स में। कल तो फैराडेज एक्सपेरिमेंट के नोट्स थे सिर्फ। हाँ जी सर, So you can write as shown in figure. If north pole of the magnet approaches the coil, if north pole of the magnet approaches the coil, then as seen from the magnet, then as seen from the magnet,
करंट इन द कॉइल विल फ्लो इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन सर मैं रिपीट कर दो अप्रोचेस द कॉइल फ्रॉम द मैग्नेट नॉर्थ पोल अप्रोचेस द कॉइल देन एज सीन फ्रॉम द मैग्नेट करंट इन द कॉइल इज इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन और नॉर्थ पोल इज इंड्यूस्ड सर रिपीट करना देन एज सीन फ्रॉम द मैग्नेट एंटी क्लॉकवाइज करंट फ्लोज इन द लूप और नॉर्थ पोल इज इंड्यूस्ड विच विल अपोज द मोशन ऑफ द मैग्नेट टूवर्ड्स कॉइल विच विल अपोज द मोशन ऑफ द मैग्नेट टूवर्ड्स द कॉइल सिमिलरली If North Pole moves away, similarly, if North Pole moves away, sir, एक बार repeat कर दो and will oppose motion of the magnet towards the coil. Similarly, if North Pole moves away, clockwise current flows, or South Pole is induced as shown. Or south pole is induced as shown, which opposes the motion of magnet away from the coil, which opposes the motion of magnet away from the coil. Similarly, we can explain for south pole. Moving towards or away from the coil. South pole moving towards or away from the coil. Next paragraph mein likho. Lenz's law is in accordance with energy conservation. Lenz's law is in accordance with energy conservation. When magnet moves towards or away from the coil, its motion is opposed. Therefore, work has to be done against this opposing force to move the magnet. Sir, against it, sir. Work has to be done against this opposing force to move the magnet. This work done gets converted into electrical energy. When current flows in the coil. So work has to be done against opposing force. Opposing force which gets converted. Into electrical energy when current flows in the coil. Bracket mein likho iske aage. If motion of the magnet or change in flux is not opposed. But induced current flows.
then it implies that electrical energy is produced without doing any work. Electrical energy is produced without doing any work, which is not possible. Which is not possible. तो पहले इसी पार्ट के न्यूमेरिकल्स करते हैं कुछ. We have constant current I flows through a long straight wire as shown in figure. A square loop starts moving towards right with constant speed V. Find the EMF induced in a loop as a function of X. If total resistance of loop is R, find induced current. Basically concept kya, hume diya constant current flows. Agar constant current flow karegi, मैग्नेटिक फील्ड एट अ गिवन पॉइंट इज कॉन्स्टेंट, करंट कॉन्स्टेंट है, बट लूप इज मूविंग अवे. दैट मीन्स अगर लूप पहले इस पॉइंट पे इट्स मूविंग अवे, पहले स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड में एंड इट इज मूविंग टुवर्ड्स वीकर मैग्नेटिक फील्ड, तो फ्लक्स बढ़ रहा है या कम हो रहा है? कम हो रहा है. कम हो रहा है. जैसे जैसे दूर जा रहा है फ्लक्स कम होता जा रहा है. इस वायर का मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन है? करंट की डायरेक्शन दी है. तो वायर का मैग्नेटिक फील्ड लूप पे परपेंडिकुलर इनवर्ड्स और वो कम हो रहा है, तो हमने कम नहीं होने देना. मतलब जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है वो अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट करे या अपोज करे? सपोर्ट. कम हो रहा है, कम नहीं होने देना. मतलब इसमें इंड्यूस्ड करंट किस डायरेक्शन में फ्लो करे ताकि इसका मैग्नेटिक फील्ड भी इनवर्ड्स ही आए? क्लॉकवाइज. तो ये तो मेरे को इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन पता चल गई कि इसमें क्लॉकवाइज करंट अगर फ्लो करेगी तो वो जो मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो रहा है उसको कम करने को अपोज करेगी. इतना क्लियर पहले? सो ये लास्ट पॉइंट दोबारा बताना. वायर का मैग्नेटिक, स्ट्रेट वायर का मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन में है? इनवर्ड्स. इनवर्ड्स. और वो कम हो रहा है बिकॉज लूप दूर जा रहा है. यस सर. लूप दूर जा रहा है तो फ्लक्स कम हो रहा है, उसे कम होने से रोकना है. Yes, sir. तो कम होने से रोकना है तो मतलब उसको सपोर्ट करें या अपोज करें अप्लाइड फील्ड को? सपोर्ट. तो लूप में करंट कैसे फ्लो करे ताकि लूप का मैग्नेटिक फील्ड भी इनवर्ट्स ही आए? क्लॉकवाइज. इतना क्लियर? अब हमारे पास फॉर्मूला था कि अगर मेरे को ईएमएफ इंड्यूस निकालनी है d∅dt, तो मेरे को बेसिकली फ्लक्स निकालना पड़ेगा पहले एट एनी डिस्टेंस x, बिकॉज हमें ईएमएफ इंड्यूस्ड एज अ फंक्शन ऑफ x ही निकालनी है. तो मेरे को पहले ईएमएफ इंड्यूस निकालनी पड़ेगी, इसमें है कितनी, कि फ्लक्स कितना है.
तो फ्लक्स निकालने के लिए नॉर्मल तो फॉर्मूला होता है बी डॉट ए, वो तब होता है अगर बी यूनिफॉर्म हो. इसमें लूप में मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म है या नॉन यूनिफॉर्म है? नॉन यूनिफॉर्म. तो पहले हमें एक छोटा सा एरिया लेके उसके लिए फ्लक्स निकालना पड़ेगा, फिर इंटीग्रेट करना पड़ेगा. तो मैं छोटा सा एरिया कंसिडर कर लेता हूं यहां पे इस लूप के अंदर, से मैंने स्मॉल एरिया कंसिडर किया. से इसकी विड्थ मैंने ले ली, लेट इट बी डी एक्स वन एट अ डिस्टेंस एक्स वन. इसका एरिया कितना है शेडेड पार्ट का? ADX1, because x ये डिस्टेंस है ना, इसलिए मैंने x1 ले लिया. सो ADX1. मैग्नेटिक फील्ड कितना है इस पॉइंट पे? लॉन्ग स्ट्रेट वायर का मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला mu not I by 2 mu not I by 2 pi x1. तो मैग्नेटिक फील्ड इज mu not I by 2 pi x1, एरिया इज ADX. तो फ्लक्स इज बी डॉट डी ए, और बी और डी ए में एंगल जीरो जीरो, तो बी डी ए. टोटल फ्लक्स निकालना है तो एक्स वन वेरीज फ्रॉम एक्स टू एक्स प्लस ए, एक्स टू एक्स प्लस ए. ई एम एफ निकालनी है तो जो फ्लक्स निकाला है उसको टाइम के साथ डिफरेंशिएट करना है. एंगल द्वारा बता दो जीरो कैसे होगा, आप बताओ मेरे को, आप एक्सप्लेन करो. डी ए की डायरेक्शन कौन सी है? डीए की डायरेक्शन कौन सी है? सर एक बार इनवर्ट कैसे अगर बोलता दूं? दो हो सकती, दो ही डायरेक्शन हो सकती है ना परपेंडिकुलर टू द प्लेन, इनवर्ट या आउटवर्ड्स. हां जी सर, वो आपकी मर्जी है आपने क्या लेना है. तो मैंने इनवर्ट्स ले ली, मेरी मर्जी है ना वो, तो मैं क्या लेता हूँ उसमें कोई रूल थोड़ी होता है. दो डायरेक्शन होती है जिससे न्यूमेरिकल इजी हो जाए वो ले लेते हैं हम. बी की डायरेक्शन कौन सी है सर? वो भी इनवर्ट. तो फिर दोनों में एंगल जीरो. हां जी सर, वो एरिया. So you can write the concept first. As current through, the wire is constant. Therefore, current through the wire is constant. Therefore, magnetic field intensity due to current carrying wire, magnetic field intensity due to current carrying wire at any point, magnetic field intensity due to current carrying wire at any point will have constant magnitude. The square loop is placed at some distance from the wire, and if it starts moving away from the wire, the magnetic flux through the loop due to current carrying wire begins to decrease. Magnetic flux through the loop due to current carrying wire begins to decrease. According to laws of electromagnetic induction, laws likh diya because do laws ikatthe use karenge, Faraday aur lenses. According to laws of electromagnetic induction, as flux begins to decrease, the induced current will flow in the loop to oppose the decrease in flux.
So as flux becomes to decrease, begins to decrease, induced current flows in the loop to oppose the decrease in flux, or the induced current flows in such a way that induced current flows in such a way that it supports the magnetic field generated by the wire. Therefore, flux through. D5 will be equals to BDA x1 varies from x to x plus a. ये clear है limits सबको? ये एक बार बता दो limits का. x1 की value देखो diagram से कहाँ तक हो सकती है? x1 की minimum value कितनी हो सकती है diagram से देख के बताओ. x1 की minimum value. x. x और maximum. इस एंड से दूसरे एंड तक का डिस्टेंस देखना है ना. इस एंड का डिस्टेंस x है, इसका a प्लस x है. ओके सर. 1 ओवर x1 के इंटीग्रेशन ln x1 ln x log x यहां तक देखो कोई डाउट है तो. फ्लक्स थ्रू द लूप. सर इसमें एक चीज और पूछनी थी. क्या सर इसमें जैसे सर जैसे जैसे वो दूर जाएगा तो सर अमाउंट ऑफ ईएमएफ इंड्यूस सर बढ़ेगा कम होगा? क्या चीज मतलब कितना सर मतलब इसकी मतलब कितनी जनरेट हो रही है ईएमएफ तो मतलब वो बढ़ेगी या कम? डिफरेंशिएट करके देखो ना क्या बनता है फॉर्मूला, वहीं से पता चलेगा. इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालो, इसके बाद इसको डिफरेंशिएट कर दो. ओके सर. ये सर डिफरेंशिएट करके कैसे होगा? अगर डिफरेंशिएट करके पॉजिटिव होगा तभी लेंगे क्या? डिफरेंशिएट करके कैसे करना है? अगर d5 by dt की वैल्यू निकालो ना, e इज़ इक्वल टू माइनस d5 by dt. सो mu नॉट I a स्क्वायर v by 2 pi x into x plus a. mu नॉट I a by 2 pi log x over a अपॉन x की डिफरेंशिएशन क्या किया आपने? सर वो 1 प्लस ए बाय एक्स को कर दिया, तो फिर पहले ln x प्लस ए बाय एक्स को किया, फिर अंदर उसको, फिर उसके बाद dx बाय dt.
जो ईएमएफ इंड्यूस्ड आएगी ये सारी टर्म तो कांस्टेंट ही है, नेगेटिव साइन सिर्फ डायरेक्शन बता रहा है। इसकी डिफरेंशिएशन क्या होगी? माइनस ए बाय एक्स स्क्वायर इनटू डी एक्स माइनस डी एक्स। सो ये कैसे आई ये नहीं बस कौन सा स्टेप वन प्लस डिफरेंशिएशन जीरो ए बाय एक्स की माइनस ए बाय एक्स स्क्वायर इनटू डी एक्स माइनस डी वन बाय एक्स की अगर विद रिस्पेक्ट टू एक्स होती तो डी एक्स माइनस डी नहीं आता ना, यहाँ तो विद रिस्पेक्ट टू टाइम है। ये ईएमएफ इंड्यूस्ड आ गई और करंट बतानी है तो इसको रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दो। मैथ्स वाला पार्ट है थोड़ा सा लास्ट में, अदरवाइज तो कंसेप्ट सबको समझ में आ रहा है ना क्या किया। यस बिकॉज़ ये वाला तो थोड़ा मैथमेटिकल पार्ट हो गया, इसके बाद तो जो डिफरेंशिएट किया हमारे पास यही आ रहा है कि ईएमएफ इंड्यूस्ड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वेलोसिटी, मतलब जितना तेज मूव करेगा उतनी ज्यादा इंड्यूस्ड ईएमएफ होगी और जितना दूर चला जाएगा ईएमएफ इंड्यूस्ड कम होती जाएगी, बिकॉज मैग्नेटिक फील्ड का इफेक्ट उतना कम होता जाएगा जितनी दूर चला जाएगा। देखो इसमें कुछ नहीं आया समझ तो सही है। v कैसे आया? dx by dt v होता है ना, बिकॉज a by x की डिफरेंशिएशन होगी माइनस a by x square into dx by dt और dx by dt को मैंने v लिख दिया। Because ये वाला स्टेप जो है दिस इज डिफरेंशिएशन ऑफ माइनस ए बाय एक्स स्क्वायर इनटू डी एक्स बाय डी टी। ऐसा शायद उसमें भी था असाइनमेंट में भी, करंट इन अ लॉन्ग करंट कैरिंग वायर इज आई इज इक्वल टू 2t, कंडक्टिंग लूप इज प्लेस्ड टू द राइट ऑफ द वायर। अब इसमें करंट टाइम के साथ बढ़ रही है, करंट बढ़ेगी तो इसमें फ्लक्स बढ़ेगा। वायर का मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन में है? इनवर्ड्स। वायर का मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड्स है और वो बढ़ रहा है, तो इंड्यूस्ड करंट शुड फ्लो सो दैट इट अपोजेस द ग्रोथ। मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रहा है उसको बढ़ने नहीं देना, तो जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है वो अप्लाइड को सपोर्ट करे या अपोज? अपोज। मतलब इस लूप में करंट फ्लो करनी चाहिए ताकि मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड जाए, तो इसमें करंट की जो डायरेक्शन होगी दैट शुड बी एंटी क्लॉकवाइज। ये समझ आया पहले डायरेक्शन? हाँ
इसमें भी फ्लक्स हम सेम मेथड से निकाल सकते हैं जैसे अभी पिछले में आर्टिकल में किया था, सिर्फ x की जगह क्या आ गया x टू x प्लस a की जगह लिमिट a टू a प्लस b, और साइड हमें c दी है, तो फ्लक्स थ्रू द लूप अगर मैं डायरेक्ट बोलूं फॉर्मूला बता दो मेरे को तो क्या होगा? mu not I c by 2 pi into ln of a plus b by a. ठीक है ये स्टेप? यस ये भी पिछली डेरिवेशन में किया है. I is equal to 2t. मैं अगर I को 2t पुट कर दूं induced EMF minus d5 by dt. कॉन्स्टेंट टर्म कौन कौन सी है? ये सब तो कॉन्स्टेंट है, आपको डिफरेंशिएट करना है सिर्फ टी को. टी के डिफरेंशिएशन आई भी था. अच्छा आई की वैल्यू तो डाल ली सी टी टू टी सॉरी. एंड इंड्यूस्ड करंट विल बी माइनस साइन लगाना है लगा सकते हो यहाँ पे बिकॉज दैट ओनली सिग्निफाइज डायरेक्शन. देख लेना मैथमेटिकली कोई स्टेप छोड़ा ना हो या कुछ टर्म मिस ना की हो. हाँ जी सर इसमें जो हमारी लूप है वो तो स्टेशनरी है ना, मतलब करंट बस टाइम के साथ. ए और बी तो कांस्टेंट रखे है ना, आई चेंज कर रहा है सिर्फ. पिछले में था कि बी चेंज कर रहा था, इसमें आई चेंज कर रहा है. सर वो करंट जैसे टाइम के साथ बढ़ रहा है तो वो फ्लक्स ज्यादा हो जाएगी, तो फ्लक्स बढ़ रहा है आउटवर्ड डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड होनी चाहिए ताकि वो कम हो. हाँ ताकि वो बढ़ ना पाए. देखो इस क्वेश्चन में कोई डाउट कंसेप्ट इसका भी लिख लो, डायरेक्शन वाला लिख लो. इसके नीचे लिखा देता हूँ मैं बिकॉज इसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी के ही आएंगे इंड्यूस्ड करंट के डायरेक्शंस के. सो यू कैन राइट एज करंट थ्रू द वायर इंक्रीजेस, एज करंट थ्रू द वायर इंक्रीजेस the magnetic field generated by the wire, magnetic field generated by the wire will also increase, magnetic field generated by the wire will also increase induced current flows in such a way that, induced current flows in such a way that it opposes, induced current flows in such a way that it opposes growth of, such that it opposes growth of magnetic field. If magnetic field of wire is perpendicular inwards, for loop it should be perpendicular outwards. If magnetic field of wire is perpendicular inwards, for loop it should be perpendicular outwards. Or anti-clockwise current flows in the loop. Anti-clockwise current flows in the loop. Anti-clockwise current flows in the loop.
two straight conducting rails form right angle where their ends are joined. ये angle 90 दिया है. A conducting bar in contact with a rail starts at the vertex at t is equal to 0 and moves with a constant velocity of 5.2 meter per second along them as shown in figure. Magnetic field is 0.35 tesla is directed out of the page. Calculate the flux through the triangle formed by the rails. Flux batana hai. Through the triangle formed by the rails and the bar at t is equal to 3 seconds, EMF around the triangle at that time. Flux or EMF? Isme EMF induced hogi kyun? Kya change kar raha? When the rod moves upwards, area bad raha magnetic field mein. Because area enclosed jo hai triangle ka wo badhta ja raha. So area bad raha isliye flux change kar raha. Ab flux bad raha ya kam ho raha? बढ़ रहा है. एरिया बढ़ेगा तो फ्लक्स बढ़ रहा है. फ्लक्स को बढ़ने नहीं देना. तो मैं जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है दैट शुड बी आउटवर्ड्स और इनवर्ड्स. आउटवर्ड इनवर्ड. आउटवर्ड तो पहले दिया है. इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड शुड बी इनवर्ड्स. तो करंट इन द ट्रायंगुलर लूप शुड बी इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन. इतना समझ आया पहले? So, फिर हम इसका अब एरिया निकाल लेंगे एट एनी इंस्टेंट कितना है. वो फ्लक्स आ जाएगा फिर उसको डी फाई बाई डी टी कर देंगे तो ईएमएफ इंड्यूस्ड आ जाएगी. तो कंसेप्ट लिख लो पहले. एज कंडक्टिंग बार मूव्स अपवर्ड्स फ्रॉम द वर्टेक्स. बिकॉज पहले जब वो वर्टेक्स पे था तो एरिया जीरो था. As the conducting bar moves upwards from the vertex, area enclosed by the loop increases. Area enclosed by triangular loop increases. Therefore, magnetic flux through the loop will also increase. The direction of induced current should be such that the induced magnetic field opposes. Applied magnetic field. Therefore, current in the loop should be clockwise. Current in the loop should be clockwise. अब at any instant मेरे को अगर flux निकालना, diagram देखूं अगर मैं जो मेरे को दिया है, हमें ये पूरा एंगल 90 दिया था, मतलब ये 45 और ये भी 45. तो ये अगर x है, ये भी x है, ये y है, मेरे पास ये कंडीशन बन रही है. y और x हमेशा इक्वल होंगे, ऑपोजिट एंगल्स इक्वल हैं तो ऑपोजिट साइड्स भी इक्वल होंगी. यस. अगर मैं आपसे पूछूं एरिया ऑफ ट्रायंगुलर लूप कितना है, half base into height, yeah, you can say half x square. Yeah, iska area
ठीक है यहाँ तक? यस। एक्स किसके इक्वल है या वाई? मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, अगर ये रॉड कांस्टेंट वेलोसिटी वी से ट्रेवल कर रही है, हमें इसकी वेलोसिटी दी है वी, तो ये टाइम टी में कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगी? वी टी, मतलब वाई वी टी के इक्वल है। तो अगर मैं फ्लक्स थ्रू द लूप लिखता हूं, एट एनी इंस्टेंट दैट इज बी वी स्क्वायर टी स्क्वायर, तो ई एम एफ इंड्यूस्ड कितनी आ गई? ई एम एफ इंड्यूस्ड डी फाइव बाई डी टी की वैल्यू माइनस टू बी वी स्क्वायर टी। हमें टी इक्वल टू 3 सेकंड पे बतानी थी, बी भी गिवन है और वी भी गिवन है। बी हमें दिया है 0.35 टेस्ला, वी इज 5.2 एट टी इक्वल टू 3, ये ईएमएफ इंड्यूस आ जाएगी। फिर बताना है बस यही दो चीजें बतानी थी। अच्छा लास्ट में है, इफ वी राइट ईएमएफ इज ई इक्वल टू 80 रेज टू पावर एन, फिर ए एंड एन आर कांस्टेंट, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एन? If E is equals to, उन्होंने कहा E is 80 raised to power n, हमारे पास क्या है? EMF is directly proportional to time, ये सारी टर्म तो constant है, तो A किसके equal हो गया? इसको अगर मैं first equation कर दूं और इसको second, so comparing 1 and 2, A is Two BV square and n is 1. N is because t raised to power n है, उधर t raised to power 1 है, so n is 1. Clear है ये question? देखो इसमें कुछ नहीं आया समझ तो पूछो। Clear है सबको? Yes. सर ऊपर करना था। सर आज पीडीएफ भेज दीजिए क्लास के बाद। A circular loop of wire is held in uniform magnetic field with plane of the loop perpendicular to the field lines. Which of the following is not cause of current to be induced in the loop? Crushing the loop, rotating the loop about an axis perpendicular to the field lines, keeping the orientation of the loop fixed and moving it along the field lines, pulling the loop out of the field. A circular loop of wire is held in uniform magnetic field with plane of the loop perpendicular to the field lines. Which of the following will not cause current to be induced? हमने बताना है इनमें से किस कारण से करंट इंड्यूस नहीं होगी। चार अलग अलग ऑप्शंस दिए हैं, क्रशिंग द लूप, रोटेटिंग द लूप, कीपिंग द ओरिएंटेशन ऑफ लूप फिक्स्ड, पुलिंग द लूप आउट ऑफ द फील्ड। उन्होंने ये नहीं पूछा इनिशियल फ्लक्स कितना, उन्होंने पूछा इनमें से किस केस से ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगी। सर बी और सी। सर बी ऑप्शन आ रहा है। सी ऑप्शन।
देखो मेरे को लगता है कार भी ठीक है, किसी में भी इंड्यूस नहीं हो सकती सर। क्रैशिंग मतलब एरिया खत्म कर दिया। हाँ तो पहले भी फ्लक्स जीरो है, बाद में भी जीरो ही है ना। रोटेटिंग द लूप अबाउट एन एक्सिस परपेंडिकुलर टू द फील्ड लाइंस। बेसिकली हमें डायग्राम दिया गया है, हमें ऐसे दिया है। से फील्ड लाइंस है, लूप इज प्लेस्ड विद प्लेन ऑफ द लूप परपेंडिकुलर टू द फील्ड लाइंस। तो प्लेन ऑफ द लूप परपेंडिकुलर टू फील्ड लाइंस तो कैसे प्लेस्ड है? प्लेन परपेंडिकुलर टू द फील्ड लाइंस, एक एंड उसका बोर्ड के पीछे और एक एंड बोर्ड के आगे से आ रहा है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन से सर्कल हो जाएगा। अगर हम इसकी बात करें प्लेन परपेंडिकुलर है, दैट मींस एरिया वेक्टर पैरेलल। एरिया वेक्टर पैरेलल कैसे होगा फील्ड लाइंस के? यही केस बनेगा। अब प्लेन फील्ड लाइंस के परपेंडिकुलर है, ये प्लेन है और मैग्नेटिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर है, फ्लक्स है या नहीं है? बी ए के बराबर है इनिशियल फ्लक्स। क्रश कर दिया, फाइनल फ्लक्स जीरो। रोटेटिंग द लूप अबाउट एन एक्सिस परपेंडिकुलर टू द फील्ड लाइंस, ये एक्सिस फ्लक्स चेंज करेगा या नहीं? करेगा करेगा करेगा। C part is keeping the orientation of loop fixed and moving it along the field. ऐसे move करे तो नहीं करेगा, नहीं करेगा, flux will not change. What about D part? Pulling the loop out of the field. करेगा, करेगा, decrease हो जाएगा। फाइव डिक्रीजेस। सो सिर्फ सी पार्ट है जिसमें फ्लक्स चेंज नहीं कर रहा, बाकी तीनों केसेस में फ्लक्स चेंज कर रहा। अगर मैं इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन पूछूं, डी पार्ट में पुलिंग आउट ऑफ द फील्ड, इसको बाहर निकाल रहा हूं किसी भी डायरेक्शन में, मान लो ऐसे बाहर निकाल रहा हूं, फ्लक्स बढ़ रहा है कम हो रहा है? कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम नहीं होने देना। तो इसमें इंड्यूस्ड करंट कैसे फ्लो करे? मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट करें या पोज? सपोर्ट करें। तो इसमें करंट कैसे फ्लो करे? एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज कहां से? इधर से, इधर से। एंटी क्लॉकवाइज लिखने से क्या होगा? बिकॉज एक साइड से क्लॉकवाइज, एक साइड से एंटी क्लॉकवाइज, हमारे पास ऐसे पोल बनेंगे तभी ये इसको सपोर्ट करेगा। तो इधर से देखेंगे तो साउथ पोल, सामने से देखेंगे तो नॉर्थ पोल, तो नॉर्थ साउथ ऐसे मार्क कर देंगे। रोटेटिंग अबाउट एन एक्सिस करंट की डायरेक्शन फिक्स्ड या वेरिएबल? वेरिएबल। फाइ इज एन बी ए कॉस ओमेगा डी।
फिर ओमेगा टी की वैल्यू ईएमएफ इज एन बी ए ओमेगा साइन ओमेगा टी, मतलब जो करंट का ग्राफ बनेगा दैट विल बी साइन वेव, कभी बढ़ेगा कभी कम होगा, साइन वेव बनेगा बिकॉज साइन का ग्राफ आ रहा है साइन ओमेगा टी. व्हाट अबाउट फर्स्ट केस, फाइनल फ्लक्स जीरो, मोमेंटली करंट या करंट फ्लो करती रहेगी? मोमेंटली करंट, मोमेंटली करंट फ्लो करेगी और सपोर्ट करेगी मैग्नेटिक फील्ड को अपोज. फ्लक्स कम हो रहा है, सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट, तो उस फॉर्म में आप डायरेक्शंस निकालते हो. Figure shows graphical representation of a field magnitude versus time. कि y axis पे magnetic field दिया, x axis पे time दिया. Through a fixed loop and is oriented perpendicular to the plane of the loop. Magnetic field is perpendicular to the plane of the loop. मतलब flux is BA. The magnitude of magnetic field at any time is uniform over the area of the loop. Rank the magnitudes of EMF generated in the loop at 5 instant indicated from largest to smallest. इसमें अगर मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछूं कि EMF induced क्यों हो रही है, तो EMF is induced because of चारों में से कौन सा रीजन है? Change in magnetic field. Change in magnetic field. तो basically जो EMF induced का magnitude है, that will be proportional to dB by dt. थीटा कांस्टेंट है, ए कांस्टेंट है, नंबर ऑफ टर्न्स का कुछ कंसेप्ट दिया नहीं है, तो वी कैन से एन ए कॉस थीटा डीबी बाय डीटी. क्लियर इतना? यस, बिकॉज मैग्नेटिक फील्ड वेरी कर रहा है ना. फाइ इज एन बी ए कॉस थीटा, वी से बी वेरीज विद टाइम. E is minus NA cos theta into dB by dt. Means E is, सिर्फ magnitude की बात कही है उन्होंने, and dB by dt is slope of the graph. Because y axis पे magnetic field है, x axis पे time है, तो dB by dt इसकी slope हो जाएगी. इन दोनों points पे स्लोप सेम है या डिफरेंट है? सेम, स्ट्रेट लाइन है. मतलब डी और ई पे इंड्यूस्ड ईएमएफ भी सेम ही होगी. यहां पे स्लोप कितनी है? जीरो. यहां पे इंड्यूस्ड ईएमएफ भी जीरो ही होगी. अब बचे ये दो पॉइंट्स, इनमें से स्लोप ज्यादा कहां पे है? सी पे. अच्छा, सी पे स्लोप ज्यादा है या डी और ई पे ज्यादा है? सी. EMF induced सबसे ज्यादा C पे, D और E पे सेम, फिर B पे और फिर A पे जीरो. क्लियर? समझ में आया कि नहीं आया? Yes. So, इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यू ऑफ स्लोप से कुछ फर्क पड़ता है? मतलब कंपेयर, ये क्या लिखा था? मैग्नीट्यूड. ठीक है, मतलब हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड देखना, साइन नहीं देखना. So, D और E पे सेम क्योंकि स्लोप सेम है, A पे जीरो क्योंकि स्लोप जीरो है, B पे स्लोप कम दिखाई है, इंक्लिनेशन कम दिखाई है, C पे सबसे ज्यादा दिखाई है. तो C पे सबसे ज्यादा ई एम एफ, फिर D और E पे, फिर B पे, फिर A पे. कोई डाउट? क्लियर है? Suppose you would like to steal a power for your home from electric company by placing a loop of wire near the transmission cable. बिजली चोरी करने का method.
So you have to induce an EMF, illegal procedure. Should you place your loop so that transmission cable passes through the loop, or simply place your loop near the transmission cable? So हमने बिजली चोरी करनी है, बिल नहीं देना उसका. So हम कैसे लूप लगाएं ताकि हम अपने घर में इलेक्ट्रिसिटी चालू कर सके बिना गवर्नमेंट को बिल दिए? ट्रांसमिशन केबल के पास लूप लगा दें या उसको वायर को उसके बीच में से पास करें, क्या लगता है? बीच में से पास करें. सोच लो एक बारी. अगर मैंने अपना लूप वायर के क्रॉस लगा दिया कोएक्सियल, मतलब मेंटल पिक्चर बनानी बहुत जरूरी होती है कि वो पूछना क्या चाहते हैं, नहीं तो आप बिजली भी चोरी नहीं कर पाओगे. अगर मैंने ऐसे लूप लगाया, इसमें से फ्लक्स पास करेगा, स्ट्रेट लाइन की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी होती हैं? नहीं करेगा सर, सारे पॉइंट नहीं करेगा. मतलब तुम्हें तो बिजली चोरी करनी भी नहीं आती. तो हमें लूप पास रखना है, ऐसे नहीं रखना है. ऐसे रखेंगे तो इसमें से तो फ्लक्स ही नहीं पास कर रहा. करंट चेंज होती है, फ्लक्स चेंज होना नहीं, इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट नहीं होनी, हमें सप्लाई मिलनी नहीं. समझ में आया लॉजिक? यस. बस इसकी जो फील्ड लाइंस है वो भी सर्कुलर ही है. सो आप इसके पास रख के कर सकते हो, इसके क्रॉस लगा के नहीं कर सकते. अच्छा, क्रॉस लगाए या एंगल पे लगा दें तो हो जाएगा? सबसे ज्यादा फ्लक्स कब पास करेगा? प्लेन ऑफ द लूप शुड बी पैरेलल टू द वायर. सो प्लेन ऑफ द लूप शुड बी पैरेलल टू द वायर इफ यू वांट टू स्टील द इलेक्ट्रिसिटी. सर लेकिन उसके अंदर मूव कुछ ना कुछ तो मूव करना चाहिए, मूव ही नहीं करेगा कुछ. करंट की डायरेक्शन तो चेंज हो रही है, कुछ अल्टरनेटिंग करंट. मतलब एसी सप्लाई नहीं आती घर में, क्या डीसी आती है? ठीक है सर, एसी है. सो नेक्स्ट टाइम करते हैं इसके आगे मोशनल ईएमएफ. अभी तक हम कर रहे थे फ्लक्स चेंज कर रहा है तो ईएमएफ इंड्यूस हो रही है. अब हम करेंगे एक कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में मूव करेगा तो भी ईएमएफ इंड्यूस होगी. सो उसको हम मोशनल ईएमएफ बोल देते हैं. ईएमएफ इंड्यूस ड्यू टू मोशन ऑफ कंडक्टर. सो कल करते हैं उसको मोशनल ईएमएफ को. इसके नोट सेंड कर दूंगा मैं आज वाले लेंसेज लॉग. पीडीएफ भी सेंड कर दूंगा.